ये वीडियो देखने के बाद आपको एक ऐसा सच पता चलेगा जो आपके पूर्वजों ने गलत बताया है। आपने तो ये सुना ही होगा, छींक आने से 1 सेकंड के लिए हार्ट बीट रुक जाता है, लेकिन सच क्या है मैं बताता हूँ। तो देखो, एक्चुअली आपका हार्ट कम्प्लीटली बंद नहीं होता। जब हम छींकते हैं तब बॉडी के अंदर सडनली प्रेशर चेंज हो जाता है और चेस्ट का मसल भी टाइट हो जाता है, जिसकी वजह से हार्ट बीट का रिदम थोड़ी देर के लिए चेंज हो जाता है और इसी वजह से लोग सोचते हैं हार्ट बीट 1 सेकंड के लिए रुक गया। लेकिन साइंस के अकॉर्डिंग हार्ट बीट बंद नहीं होता, वो बस अपनी रिदम थोड़ी देर के लिए एडजस्ट करता है। अगर फिर से किसी ने आपको बोला छींक आने से हार्ट बीट रुक जाता है तो उसके गाल पे कस के देना। लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलना।